हे फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इजी सॉल्यूशन मोटर स्पोर्ट्स में। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप जब भी BS6 बाइक हो या एक्टिवा या एक्सेस जब भी आप चलाते हो तो जब इग्निशन देते हो तो झूम ऐसा आवाज़ आपको सुनाई देता है। मैं आपको वही आवाज़ सुनाने वाला हूँ अभी, आप सुनिए। फिर से मैं सुनाता हूँ आपको और उसके बाद बताता हूँ कि ये आवाज़ कहाँ से आता है और क्यों आता है। आपको सुनाई दे रहा होगा कि जब भी हम इग्निशन ऑन करते हैं तो ये आवाज़ आती है। तो वो आवाज़ इसके फ्यूल टंकी में लगे फ्यूल पंप से आती है, जो BS6 के सभी बाइक या एक्टिवा में लगता है। वो फ्यूल पंप गाड़ी की तरह होता है कि जब भी हम इग्निशन ऑन करते हैं तो वो बैटरी से पावर लेके फ्यूल पंप जो पेट्रोल होता है उसको इंजेक्टर के पास पहुंचाने के लिए फ्यूल पंप सबसे पहले शुरू होता है, इसीलिए वो फ्यूल पंप की आवाज़ है। तो आप कोई भी टेंशन मत लो, सभी बाइक और एक्टिवा में वो फ्यूल पंप की आवाज़ नॉर्मल आएगी। और ऐसे नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। और आपको कोई भी दिक्कत हो टू व्हीलर में तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर से रिप्लाई दूंगा। थैंक यू।